What's up people, welcome to another vlog. So we are going to take the delivery of Renault Kwid. मेरा फ्रेंड है बिलाल, वैसे आपने वीडियोस में देखा होगा आईपैड की, मैकबुक की सॉरी अनबॉक्सिंग में. तो अभी हम लोग शोरूम आए हो रेनो के, तो वो हैं उसके फादर हैं एंड दो फ्रेंड्स हैं टोटल. तो अभी कार की डिलीवरी लेंगे यहाँ से रेनो क्विड की. सामने शोरूम है, पीछे भी क्विड है ग्रीन कलर में. कलर अभी डिसाइड नहीं करा है, वैसे मोस्ट प्रोबेबली वी आर गोइंग टू बाय दैट ग्रीन और आई थिंक ब्लू, वी आर नॉट श्योर अबाउट इट. सो अभी अपन लोग चलेंगे. मेरा वैसे ऑफिस अभी चल रहा है बट स्टिल ठीक है. तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर दो चलते हैं अंदर. अपन अंदर चल के देखें, डिलीवरी लेंगे गाड़ी की बढ़िया तरह से. सो लेट्स. तो गाइस हमारी कार जो है वो रेडी हो रही है. बिलाल है इसकी कार है और पीछे आज़म अपना फ्रेंड है. और ये कार है, इसमें एसेसरीज लग रही है. एसेसरीज में ज़्यादा हम लोगों ने कुछ नहीं लिया. सीट कवर नहीं लिया अभी हम लोगों ने. सीट करके आई थिंक कॉस्टिंग 8000 थे. आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस, बट सीट कवर के अलावा जो बॉडी कवर होता है बॉडी कवर ले लिया है. और डोर जो क्रोम के हैंडल्स होते हैं, डोर क्रोम हैंडल्स ले लिए हैं. उसके अलावा मड फ्लैप ले लिया है. बस उसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं लिया अपन ने, क्योंकि सीट कवर का थोड़ा लग रहा था अपने को ज़्यादा है. बाकी जो एग्जैक्ट अपने को ऑन रोड पड़ी है कार, ये पड़ी है 4,80,000 रुपीज़ की. इसमें जो मॉडल है ये RXE मॉडल है. ये क्रोम का है डोर हैंडल और ये कलर है हमारा क्विड का. अभी इसकी डिलीवरी लेंगे, पड़ा था यहाँ पर थोड़ा सा कंप्लीट हो जाएगा. कंप्लीट होने के बाद करेंगे यहाँ पर अपना पूरा इनकेस्ट हो गया. एक बहुत अच्छी चीज़ पता है, ये जो है ना दो कवर में, एक तो मर्सिडीज़ E क्लास है और एक दूसरी मर्सिडीज़ GLS है. दोनों ही जो है टेम्प्रेरी नंबर है दोनों का ही. मतलब अभी दोनों को ज़्यादा टाइम नहीं है परचेज़ करोगे. यहाँ के जो ओनर है उनकी कार है. सो गाइस देखते हैं कितना टाइम और लगता है. अभी यार थोड़ा नीचे ना बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, ऊपर अपन AC में लेके जाते हैं. फिर जाने का देखें. अच्छा एक चीज़ और कि नंबर प्लेट का अपन लोग सोच रहे हैं कि नंबर कुछ अपने को बेटर है या VIP काइंड ऑफ नंबर मिल जाए विदाउट पेइंग एनी एक्स्ट्रा अमाउंट. सो लेट्स सी क्या होता है. फाइल देखेंगे, फाइल देख के अपने अकॉर्डिंग नंबर ट्राई करते हैं. सो चलते हैं. दिस इज़ अवर कार जो कि अभी प्रिपेयर हो रही है. साइड में रिबन लग चुका है इसमें. डोर हैंडल्स पर क्रोम की फिनिशिंग में एसेसरीज लगवाया हमने. इसका मैं पूरा जो प्राइसिंग होगा बता दूँगा. पीछे जो बूट पर लगता है, टेल गेट पर जो लगता है क्रोम की फिनिशिंग, वो हटवा दी थी मैंने. और बाकी सेम है फॉर राइट साइड में भी क्रोम की फिनिशिंग हो रही है. अब इसमें जो है आपका एंटीना जो होता है वो एज अ सर्विस लग चुका है. एंटीना इसमें वो करा हुआ है. फ्रेंड मेरा वो बेचारा इंतज़ार कर रहे हैं. हम लोगों को 3 आवर्स हो चुके हैं यहाँ पर आते हुए, लेकिन अभी तक कार नहीं हो पाई. खैर वो तो होता ही है, कार लेंगे तो. ये जो मॉडल है RXL मॉडल है. अभी जो फाइनल प्राइस होगा आई विल टेल यू द फाइनल प्राइस एग्जैक्ट, क्योंकि इसमें थोड़ा सा और नेगोशिएट हुआ था क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉय का डिस्काउंट लग चुका था. रियर कैमरा नहीं है इसमें. और एक बार इंटीरियर में देख लेते हैं. इंटीरियर में मैटिंग भी लग चुकी है इसमें. मैटिंग के अलावा आपका सामने बॉडी कवर कार का. सीट कवर अभी जो आते हैं कंपनी से वही है. सीट कवर अलग से नहीं डल रहा है इसमें. ये इसमें फ्रंट इंटीरियर कार का. बाकी लेट्स सी की चलाने के बाद. ये जो वेरिएंट है 800cc वाला वेरिएंट है. इसमें 1000cc वेरिएंट भी आता है. ये पूरी कार है. अपोलो के टायर्स हैं इसमें. यहाँ पर ये जुगाड़ से गाड़ी को आगे डरकाए जा रहे हैं. देखते हैं कहाँ तक जाती है. से चीज़ बिलाल, हैप्पी टू सी योर कार और नॉट. तो बोल रहा था तूने वो लिए टाइगर लिए. कौन सी ली थी? मिनी कूपर. क्विड मिनी कूपर से कम भी नहीं है इस बंदे की. इस बंदे को अभी भी परफ्यूम की ज़रूरत है ना. सब लोग कवर्ड हैं. ये अपनी कार पूरी कंप्लीट हो चुकी. पता है इसमें एक दिक्कत होगी कार में, जो लेफ़्ट डोर हैंडल है ना वो थोड़ा सा कंपैरेटिवली लूज़ है. तो जिस वजह से अभी अपने को बाद में आना पड़ेगा डोर हैंडल के लिए. और बाद में आने के बाद अपन लोग इस डोर हैंडल को कवर करवा लेंगे. खैर वो दैट्स नॉट अ बिग डील. इसके साथ ही मैंने शुरू में बात भी करी वीडियो शूट करने के लिए, है ना. तो लेट्स सी इसको जल्दी से करवा के अपन लोग चलते हैं. यार अब तो थक गया यार, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है. परफ्यूम भी मिला अपने को, शायद आगे रखा हुआ होगा जो. सो फाइनली अभी एक लास्ट शॉट और लेंगे गाड़ी में. यहाँ से हमारा सलीशन स्टार्ट होगा. आजम भाई हाथ हिला दो, आप कैमरे में हो. ये स्टाफ है पूरा. सनी भाई हमारे, हाँ. और बिलाल के पापा मम्मी. ये बिलाल क्या भाई सामने खड़ा हो यार वीडियो में. हाँ